بسم الله الرحمن الرحيم. Welcome to Kick Auto Expert YouTube channel. Inshallah today we discuss we're setting the Toyota Yaris, timing of Toyota Yaris 2017 to 2021. The timing of Toyota Yaris, you can see the timing marks of chain, cam pulley and crank pulley, camshaft. That crankshaft and camshaft, that one you can see the exhaust camshaft, timing chain mark, and also timing pulley change. Timing chain mark yellow, and also down the mark of timing pulley inlet side. That inlet side camshaft manifold and that exhaust side camshaft. You can see exhaust manifold and also the yellow mark of timing chain and timing pulley, and that one timing chain mark, and down it's the crankshaft pulley timing, the red mark of chain. You can see the mark of pulley, crankshaft pulley, and chain mark, red mark of crankshaft, and that setting of change adjuster and tensioner. ये 2017, 2018 से 2022, 2021 तक कैम शाफ्ट टोयोटा यारिस का टाइमिंग सेटिंग है, आप देख सकते हैं. That cam shaft of inlet manifold and another side exhaust. If we setting the timing, we turn piston onto top and we set that position. सबसे पहले हमने क्रैंकशाफ्ट को घुमाना है और पहले वाले पिस्टन को टॉप पर लाना है. जब पिस्टन टॉप पर आ जाएगी तो हमने कैमशाफ्ट को इसी तरीके से लगाना है ताकि हम इसको घुमाएं तो इनलेट वाले जो है वो वालों को खोले और एग्जॉस्ट वाले वालों को बंद करें. और पहले वाले पिस्टन के जो कैमशाफ्ट से इसके जो मुंह है वो दोनों फ्री होंगे, दोनों ऊपर की तरफ आएंगे, आप देख सकते हैं. इसी तरह ये एग्जॉस्ट का जो कैमशाफ्ट है उसके ऊपर आप निशान भी देख सकते हैं, और एग्जॉस्ट का जो क्लच है उसमें आप स्प्रिंग देख सकते हैं, स्प्रिंग होगा. और इनलेट वाली साइड पर भी आप क्लच को देख सकते हैं, वो सादा होगा. ये जो येलो निशान है ये इसी कैम के पूरी पर जो मार्क है इसके सामने बिल्कुल आएगा. पिस्टन को टॉप पर रखे हमने ये निशान इसके सामने रखना है, और इनलेट वाले जो कैम है उसका येलो वाला निशान पुली के नीचे जो क्रॉस का निशान है ये इसके नीचे आएगा, आप देख सकते हैं. ये येलो का निशान पुली पर, और ये क्रैंकशाफ्ट का निशान है जो अहमर का है, ये पुली के नीचे आएगा. रेड का जो निशान है पुली पर जो निशान है वो आएगा. इस तरह ऑयल पंप पर इधर जाली आएगा, और ये जो छोटे रिंग है इसके आपने ख्याल. ये आप टाइमिंग देख सकते हैं, टाइमिंग चेन, टाइमिंग कैमशाफ्ट एंड टाइमिंग क्रैंकशाफ्ट. और जो ऊपर के जो दो जगह है कैमशाफ्टों के साथ इसमें रबड़े आएंगे और रबड़े ज़रूर लगाने. आप टाइमिंग चेक कर सकते हैं, वालों को, कैमशाफ्ट को, पुली को. ये जो अमूद है ये इसके मुंह जो है इस साइड पर आएंगे, चौथे नंबर के इस उल्टा साइड पर आएंगे, और ये ऊपर की तरफ आएंगे. That timing of crankshaft, camshaft, timing change. You can see. هذا timing حق يارس 2018 2020 2021 كل واحد. انت شوف هذا علامات حق عمود راس.
وتايمن جنجير، علامات أصفر هذا حق تايمن، وكيم شافت وكرينك شافت كله علامات موجود. بليز سبسكرايبر ماي يوتيوب channel.